ये कचौरी भर रहे हो? कचौरी। हाँ कचौरी, दाल वाली कचौरी, प्याज वाली अलग होती है, दाल वाली अलग होती है। कैसे पड़ता है इसको दिखाओ एक बार। मैदा लिया, मैदा के अंदर डाला, घुमाया और ये बंदे कर दिया। अब जो इसको तेल में डालेंगे तब इसको दबा देंगे बस। दबा के डालना पड़ेगा करके, भर ली दबाई और तेल में डाली। समोसे का मसाला भर रहे हो? हाँ ये मसाले में क्या क्या मिलाते हो इसमें आप? अदरक, धनिया, धनिया, राजरी सून, मटर, हरी मिर्ची, जो आप एक बात कर रहे हैं क्या नाम? कौन सी चटनी भर रहे हो भैया? मीठी नाम बताना। काई की बनती चटनी है? इसको दिया चटनी बन गई अमचूर की। अमचूर की? अमचूर मीठी वाली चटनी? हाँ मीठी वाली। और खट्टी वाली काई की बनती है? खट्टी वाली चतोड़ी की। थोड़ी की और हरे देने की?
नमस्ते भैया। नमस्ते। अपनी शॉप की क्या क्या बनता है अपने यहाँ पर? कचौरी, समोसे, नमकीन, खमान। और अपनी शॉप कितने साल पुरानी है? इसको 13 साल हो गए। यहाँ पर 13 साल। कहाँ पर है अपनी शॉप ये? अपनी सबसे पुरानी है वहाँ शास्त्री मार्केट में, खटेरा बाजार में। ये वाली शॉप कहाँ पर है? ये वाली तलवंडी में है। तलवंडी से।